बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू शीज़ कुकिंग कॉर्नर। तो क्या हाल है आप सबके, कैसे हैं सब। तो जी 6 सेब के छिलके जो हैं वो आपने फेंकने नहीं हैं। ये आपको मौसमी असरात से बचाते हैं और 5 बीमारियाँ नज़ला ज़ुकाम खांसी और बुखार में आप इसको कहवा बना के पिएँ या चाय बना के इसकी पिएँ तो बहुत ही मुफीद है और बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है। आपने फुल वॉच। अगर मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तो लाल सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कीजिएगा, साथ में बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिएगा। इससे ये होगा कि सबसे पहले मेरी रेसिपीज़ आपको मिल जाएंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।